तुम कबर से बात कर रहे हो, क्या कह रही है कबर? चल हट पागल, नहीं तो। मुझे देखना पड़ेगा क्या कह रही है कबर। भाई ये बच्चा कौन है और ये रोज कब्रिस्तान में क्यों आ जाता है? आओ मेरे साथ। अरे बेटा, तुम इस कब्रिस्तान में क्या कर रहे हो? अरे बेटा, तुमने तो मेरे सारे कपड़े गंदे कर दिए। कबर मुझसे कुछ कहती है, मैं सुनता हूँ। अरे अच्छा, सच में? अरे क्या आवाज आ रही कब्र से? ये कह रहा है मुझे बाहर निकालो, मुझे नमाज पढ़नी है। ये कह रहे हैं मुझे बाहर निकालो, मैं नेक अमल करूँगा, मैं गरीबों की मदद भी करूँगा और रोजे भी रखूँगा। ये कह रहे हैं मुझे कब्र में से निकालो, इसमें बहुत आगे। ये कह रहे हैं मुझे एक मौका और दो। और ये कह रहे हैं दुनिया के बेफिक्र इंसान, तुम्हें दुनिया में मौका मिलता है लेकिन कब्र में जाने के बाद दोबारा मौका नहीं मिलता। कमेंट्स में आई लव नमाज जरूर